प्यार है तो बहुत खूबसूरत चीज और इसके बहुत सारे रंग होते हैं। बुरी बात यह है कि प्यार वक्त के साथ हमें अपने सारे रंग दिखा देता है। तो कुछ गजलें पढ़ूंगी, एक कविता है जो सिर्फ आज के लिए लिखी गई है, तो उम्मीद करती हूँ अच्छी लगेगी आपको। पहली गजल के कुछ शेर सुनिए कि ख्वाहिशों के बिना अब अपना गुजारा नहीं होता। ख्वाहिशों के बिना अब अपना गुजारा नहीं होता, हमारा हो के भी तो कोई हमारा नहीं होता। ख्वाहिशों के बिना अब अपना गुजारा नहीं होता, हमारा हो के भी तो कोई हमारा नहीं होता। हम अपने रास्ते से लौट कर नहीं आते, हम अपने रास्ते से लौट कर नहीं आते, तुमने उस रोज अगर दिल से पुकारा नहीं होता। मुझे मालूम है ये मेरी गलत फहमी है, मुझे मालूम है ये मेरी गलत फहमी है, जिंदगी भर कोई किसी का सहारा नहीं होता। और तेरे जाने से मेरी जान चली जाएगी। ये वो बात है जो अक्सर प्यार में लोग एक दूसरे से कहते हैं कि तेरे जाने से मेरी जान चली जाएगी। ये सब फरेब है, वो इतना भी प्यारा नहीं होता। बहुत बहुत शुक्रिया। अगली गजल के कुछ शेर सुनिए कि सहरा का मतलब होता है रेगिस्तान। मेरा इश्क समंदर जैसा तेरा जैसे सहरा इश्क। मेरा इश्क समंदर जैसा तेरा जैसे सहरा इश्क, लाल इश्क सब करते होंगे हमने किया सुनहरा इश्क। लाल इश्क सब करते होंगे हमने किया सुनहरा इश्क, खुलकर करने वाली शय भी तुमसे खुलकर नहीं हुई। खुलकर करने वाली शय भी तुमसे खुलकर नहीं हुई, तुम यूं बच बच कर चलते थे जैसे कोई पहरा इश्क। तुमने कैसा इश्क किया था आज हुआ कल छूट गया। तुमने कैसा इश्क किया था आज हुआ कल छूट गया, मेरे जैसा करना था ना थोड़ा ठहरा ठहरा इश्क। तुमने कैसा इश्क किया था आज हुआ कल छूट गया, मेरे जैसा करना था ना थोड़ा ठहरा ठहरा इश्क। और मैंने इतना चाहा तुमको लेकिन कोई कद्र नहीं। मैंने इतना चाहा तुमको लेकिन कोई कद्र नहीं, तुमको ढूंढे नहीं मिलेगा मेरे जितना गहरा इश्क। अगले दो शेर सुनिए और ये शेर भी हैं, ये सलाह भी है। प्यार पहला तो इत्तेफाकन था ये गुनाह बार बार मत करना। प्यार पहला तो इत्तेफाकन था ये गुनाह बार बार मत करना, अब कभी लौट कर ना आऊंगी तुम मेरा इंतजार मत करना। अपने पहचान लेना दुनिया में गैर पर जान इसार मत करना, और हर दफा ही ये दिल दुखाएगा इश्क पर ऐतबार मत करना। और एक ये कविता है जो मैंने खास आज के दिन के लिए लिखी है, तो उम्मीद करती हूँ अच्छी लगेगी। कि आप सबके चेहरे बता रहे हैं सब प्यार के मारे यहाँ दिल लगाने आए हैं, हमारी जिंदगी भी कुछ खास नहीं है, हम आज के दिन भी कविता सुनाने आए हैं। मजा तो तब था कि आज के दिन अपने हमनशी की बाहों में झूम रहे होते, उसके हाथों को अपने हाथों में लेकर हर बात पर उसे चूम रहे होते। इस फरवरी में चलती प्यार की हवा ने तुम्हें भी तो छुआ होगा ना,
एक तरफा, दो तरफा, बेतरफा, अरे किसी तरह का इश्क तो हुआ होगा ना। बड़े बुजुर्ग कहते आए हैं, प्यार से दूर रहो, ये एक लाइलाज बीमारी है। फिर भी इस मर्ज को गले लगा लेने की हमारी आपकी जंग जारी है। सर्दी के इस मौसम में भी, सर्दी के इस मौसम में भी अच्छे अच्छों के माथों पर पसीना आ गया है। दुकानें लग चुकी हैं मोहब्बत के नजरानों की, प्यार का महीना आ गया है। टेडी चॉकलेट गुलाब, टेडी चॉकलेट गुलाब अभी बेशुमार बटने वाले हैं। दिवाली ना सही पर जगह जगह पर पटाखे फटने वाले हैं। कितनों को हासिल हो जाएगा उनका प्यार और कितनों का दिल टूटेगा। खुल के जी लो उस प्यार के मोहब्बत के मौसम को, बाद में तो बेस्ट फ्रेंड ही मजा लूटेगा। महीने, 2 महीने, 4 महीने में सबका भूत उतर जाएगा। जब प्यार अपना असली रंग दिखाएगा, माँ का लाडला सुधर जाएगा। लेकिन ये प्यार भी ना किसी के आगे झुकता कहाँ है, सदियों से चला आ रहा है ये, चाहकर भी रुकता कहाँ है। फिर इस प्यार के मौसम में गाते गुनगुनाते कई दीवाने मिल जाएंगे। जब दिमाग दिल को समझाने आएगा, दिल को कुछ नए बहाने मिल जाएंगे। पर एक बात तो सच है, ये प्यार होता किसी मिश्री की डली सा है, धीरे धीरे घुलकर मिठास देता है। ये बगीचे की किसी नई कली सा है, अगर इत्मीनान से सींचा जाए इसे, अगर इत्मीनान से सींचा जाए इसे तो जिंदगी गुलजार कर देता है। खिलौना समझ कर खेलोगे तो अच्छी खासी जिंदगी बेकार कर देता है। तो किसी शाम, किसी शाम अपने आंगन में बैठकर आहिस्ते से चांद को उतार कर देखना, किसी ख्वाब से कम नहीं लगेगी ये जिंदगी, किसी अपने के साथ गुजार कर देखना। बहुत बहुत शुक्रिया।